Hey guys, welcome back to my channel. So आज आज कहाँ जाना है? आज जाना है CRPF सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। तो आज मैं सोचा कि आज वीडियो बना लेंगे कहीं को। तो इट्स बीन लाइक सिंस वेरी लॉन्ग कि अपन को एक यूट्यूब वीडियो बनाए। व्लॉग का ही व्लॉगर बन रहा है अपन, मालूम ना। तो बहुत दिन हो गए थे, तो आई थॉट कि CRPF जा रहे, तो यू नो व्हाट एम आई ट्राइंग टू से, आपको पता है। तो चलो आज बनाते क्या होता है देखते हैं, एंड आई विल शो यू व्हाट विल हैपन, सो स्टे ट्यून। 마음에 물을 붙여요 비밀의 나만의 초콜릿 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요 비밀의 나만의 초콜릿 비스켓도 아니야 쿠키는 더욱 아니지 내 달콤 한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다 나를 사랑하게 될 거야 호잇 호잇 수많은 표정들의 주인은 더욱 아니지 내 달콤한 사랑에는 초콜릿이 어울려 She loves you, don't you hear? 초콜릿 Hi. 한 번만 진심으로 날 대하면 You're gonna hear 난 사랑 맛볼 거야 Welcome to my vlog. Welcome. She loves you You're gonna hear She loves you मेरा भारत महान, हर जगह देखो झंडे। और ये जो आपको राउंड स्टंट्स दिख रहे हैं कोविड के टाइम पे के हैं। यहाँ था रो, फिर उसके बाद यहाँ छड़ो, फिर उसके बाद यहाँ छड़ो। नई पपाई लगाई देखो, छूट चोरी छती है, चोरी अब क्या करेंगे, ले भी नहीं सकते। बहुत ज़्यादा छोटी है। और गाइस इनो देखो, इनो खाली है। इनो पहले फव्वारे छोड़ते थे, दिख रहा आपको वो? इसमें से लाइट आती थी, इसमें से वाटर एंड लाइट इज़ कमिंग, यू नो। आई जस्ट लव इट। शाम में 6 बजे हमेशा होता था, बट अभी ये बंद है। सिर्फ इसमें साफ दिख रहा पानी, बट थोड़ा गंदा पानी है, यू नो। रिफ्लेक्शन से आप लोग देख सकते हैं। 호잇 수많은 표정들의 초콜릿 내 맘을 대신 전하고 있어 아직도 모르겠니 비스켓도 아니야 쿠키는 더욱 아니지 내 달콤한 사랑에는 초콜릿이 어울려 She loves you, don't you hear?
없이요. ये क्या है मालूम, यहाँ थोड़ा बिजी वाले हैं लोग, बिजी बैठे अपने आप। यो यो यो, यहाँ थोड़े लोग आ रहे हैं, थोड़े लोग जा रहे हैं, थोड़े लोग बैठ रहे हैं हमारे जैसा। प्लीज क्यूट गाइस, मैं आपको सबसे एक खूबसूरत चीज़ दिखाना चाहता हूँ, बादल। Clouds are my love, you know, they're really beautiful, really beautiful. ये देखो, this is very much important, you know guys, important. ये this is blue गाड़ी and this is our Activa. 붙일 때 나는 마음에 물을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿. ये रास्ता देख के क्रिएचर 3D की याद आ गई मेरे को तो। इसमें जैसे दानव रहता है, कहीं से भी आ सकता वैसा, बट अपन नहीं डरते, अपन किससे भी नहीं डरते, मालूम ना, अपन हैदराबादिया हैं, अपन डरा देते, डरते नहीं। गुमनाम है कोई वाली वाइब्स दे रहा है इन्हें मेरे को बहुत ज़्यादा। 초콜릿이 어울려. और यहाँ एक सी ऑफ है, देखो गाइस गाइस, ये दिख रही चील आपको, मरी भी नहीं है, नहीं बनाए सो है ये, ठीक है। और ये बड़ा इमली का झाड़ है, बहुत सारी चीज़ें हैं, आर्किटेक्चर बना कर रखे अच्छे लोग हैं यहाँ भी। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ तो ये है, देखो दिल कहते, यहाँ सिंगल लोगों को दिल बता रहे हैं। ये देखो, देखो सोफे भी, यहाँ कौन बैठते होंगे रे भाई यहाँ के। और गाइस आपको मालूम ये क्या है, ये वही है जो आप समझ रहे हैं। 50-50 है ये, 50-50 दारू है, दारू के बोतल हैं पूरे, कितने शाने हैं देखो लगा। ये भी वही है। अंकल जी देखो यहाँ भी लिखा हुआ है, ओह माय गॉड, पियकड़ा है एक नंबर, कितने पिए होंगे देखो ला, मास से लेके मस्त मस्त से पूरा बना हुआ चीज से, ऐसे है लगा। मेरे मरहम की जगह बस तेरा छुआ चाहिए, तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए, तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए, किसी की ना मदद ना। ये देखो गाइस, मंदाकिनी ऊपर बैठी हुई है, ये मुजस्सिमा है, ये मुजस्सिमा। नाइस। देखिए आप लोग, मुजस्सिमा बहुत ज़्यादा, अरे पीप कर दिया कबूतर। पीप कर आप भी, ये देखो, ये दिख रहा कच्चा कच्चा, ये पीप पीछे कबूतर का आज। चलो कोई भी मार दे, रेडी रेडी स्टार्ट्स। जीने का सही ढंग सीखे हम इसके संग, सारे जमाने जर परेशानी में। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। देखो साइकिल का हाल क्या करे लोग, इन्हें भी बोल रही होंगी, मैं क्या भी गाड़ी थी तुम्हारा जो मेरे को ऐसा स्टैंड में खड़ा कर दिया। भी अच्छा है। गाइस देखो, अजय देवगन प्रो मैक्स सामने चला है ऐनक पहन के, लारी रारी रा लारी रारी रारी रा रा रा, छोटी भी है इनको मालूम, अजय देवगन प्रो मैक्स है। अरे मोटरसाइकिल मोटरसाइकिल मोटरसाइकिल। हाय।
10,000 more love. No one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. बहुत तेज हो रहा है Hi, one second. This is made by me. See, details तो देखो इसको. मैं नहीं मानता. Mais बना है. J for Junit. J for Junuma. उदारा रोज. अरे इनो झड़ जा रहा है इनो शीते की झड़ रहा है इनो. भाई को ऐसा. त्यार. ऐसी बोले कैसा अब बोले कैसा बंदूक लेने आता क्या बोल रहे हैं आप? उन्होंने बोले बंदूक लेने आता तो कैसा बोले मालूम जुनुमा. क्या बोले आप? ओ हेलो टीचर आ ले रहे थे बाजी आ रहे थे जरा बोलो जरा. अरे अल्लाह. मैंने जुनुमा दिए क्राफ्ट करो बोले कुछ पेंट करेंगे. 스치는 그대의 옅은 그 목소리 내